और ये देख सकते हैं गाइस, बादल बादल चारों तरफ नीचे। बहुत ही बढ़िया लोकेशन है ये। आप यहाँ पे आइए, विज़िट करिए फैमिली के साथ। और ये शिव जी महाराज की मूर्ति और ये चारों तरफ ये खूबसूरत मंदिर। यहाँ पे आइए एक बार आप और विज़िट करिए। बहुत ही ब्यूटीफुल लोकेशन है, ये देख सकते हैं आप।